फिल्म थोड़े सामने 20 मई नूं इस साल आ जाएगी। फिल्म की जिहड़ी कहानी है जिहड़ी फिल्म की पिटभूमि है वह मालवा बैल्ट है जिहड़ी कॉटन बैल्ट हैगी साडे पंजाब की और किहड़े हालात है ते किस तरह लोग उत्थे जी रहे हैं। सिर्फ इसे चीज की गल फिल्म नहीं करती बल्कि उस तों अलावा कोई भी परिस्थिति होवे कोई भी किसी भी तरह की कंडीशन होवे साडे फैसले किन्ने मायने रखते हैं साडी जिंदगी च सानू वो फैसले ही सानू बनाउंदे हैं सानू एक पछाण दिंदे हैं भी साडे समाज दे विच साडी की पछाण होवे उहनां दी उहनां फैसलां की गल करती है फिल्म हैगी है। और इस तों अलावा फिल्म दे विच जसविंदर सीमा ने गुरजीत सिंह है पवन लोत्रा जी है और दिलावर सिद्धू है। ये फिल्म बनाउन पिछे की मकसद रहा है की है आप बाद की गल्ला कर लेंगे। उस तों अलावा जिहड़ी होर आस्पेक्ट हैगे है एक म्यूजिक दे विच उमर शेख दा है और सिंगर्स रूप कुमार राठौड़ जावेद अली रिचा शर्मा तरन्नुम है। साडे डीओपी भी साडे विच जतिंदर साईराज जी है जिन्होंने पहला साडे नाल काम किया इकट्ठा एक फिल्म की थी मिट्टी। ये फिल्म कॉटन बैल्ट की जिहड़ी छोटे किसान हैगे है और उन्होंने जिहड़े रोजमर्रा की जिहड़ी लाइफ है कुड़ियां की खास तौर पर उन्होंने समाज नाल की वरता है उसके उस आस्पेक्ट के जदों जून के हिले मुक जाते हैं जदों आड़ती कब्जे करते हैं या सरकार राहत नहीं पहुंचा पाया तो स्पेशली कुड़िया के की तरीके होंगे भी असि लाइफ न किवें जीए उस फिल्म यह फिल्म उस उन्होंने बीबिया की मतलब गल करने वाली फिल्म हैगी। अगे मैं जसविंदर कहांगा थोड़ा जा अपने बारे एक्सपीरियंस शेयर कर लेना थोड़े नाल। मेरे वालों सारे प्यार भरी सत श्रीकाल जी। तो अज असि हाजिर हाँ थोड़े सामने अपनी फिल्म गेलो दे बारे कुछ गल्ला लैके आए हैं। गेलो जदो ए नाम ही सुनिया सीगा ते बहुत डिफरेंट लगता सीगा तो जदो कोई पुछदा जी की नाम है गेलो तो बहुत अट्रैक्टिव नाम भी है पर गेलो एक ऐसी कुड़ी की कहानी है एक ऐसी औरत की कहानी है जिदा सफर 18 साल तो लैके 60 साल तक किस तरह जांदा की फेज आंदे ने उहदी लाइफ दे विच ਉਹ ਕਿੰਨੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਦੁੱਖ ਕਿੰਨੀ ਸਟਰਗਲ ਸਭ ਕੁਛ ਇਸ ਇੱਕ ਗੇਲੋ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਇੱਕ ਐਸੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਬਹੁਤ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਰੀਅਲ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਸੱਚਾਈ ਹੈ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਇਸ ਫਿਲਮ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਸਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੋ ਮੇਰੀ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਹੋਈ ਸੀ 4 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਫਿਲਮ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਕਹਿ ਲੋ ਕਿ ਦਮਦਾਰ ਭੂਮਿਕਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਫਿਲਮਸ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਕੁਝ ਕਨਸੈਪਟ ਬੇਸਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਇਸ ਫਿਲਮ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਆਈ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਸਰ ਨੇ ਸਟੋਰੀ ਦੱਸੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਕਿ ਦੂਸਰਾ ਜਦੋਂ ਫਿਲਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਬਹੁਤ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸੀਗਾ ਬਹੁਤ ਕਰੈਕਟਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸੀਗਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਮੇਰੇ ਫੇਸਿਸ ਅਲੱਗ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਸਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਸਪਿੰਦਰ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਮਰ ਦੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ੇਡਸ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਜੋ ਕਿ ਆਪਾਂ ਫਿਲਮ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਛੋਟੇ ਟਫ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ। ਇੰਨਾ ਅੱਛਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਹ ਜੋੜੀ ਅੱਜ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਗੇਲੋ ਨੇ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਚੇਂਜ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਗੇਲੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਫਿਲਮ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਨਾ ਆਪਣੀ ਫਿਲਮ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਫਿਲਮਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਕੁਛ ਅੱਛੀਆਂ ਚੱਲੀਆਂ ਕੁਛ ਫਲੋਪ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕੁਛ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਸਰ ਨੇ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇੰਨਾ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੋ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਲਮ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਬਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਲਮ ਸੋਹਣੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਡੀਅੰਸ ਤੱਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਦਿਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬ ਹੈ ਗੇਲੋ ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋਵੇਗੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਟੀਜ਼ਰ ਦੇਖੋਗੇ ਇਹਨੂੰ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਦੇਖੋਗੇ। ਸੋ 20 ਮਈ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਫਿਲਮ ਗੇਲੋ। ਸੋ ਕੈਚੀ ਨਾਮ ਹੈ ਕੈਚੀ ਸਟੋਰੀ ਹੋਏਗੀ ਅੱਛਾ ਹੋਏਗਾ ਇੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਭਰੋਸਾ। ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਐਂਡ ਸਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਗੇਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ। ਥੋੜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਸ ਨੂੰ ਅਪਰੋਚ ਕੀਤਾ ਕਰੀਬ ਕਰੀਬ ਮਤਲਬ ਹਾਫ ਸੈਂਚਰੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਸਾਡੀ 46 ਦੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੈ ਤੇ
एक टाइम आया जो मेरे वाइफ निधि ने मैनू बिठा के एक कोई गल कही कहते भी जदों असी दूजे बंदे नू किसी नू कन्विंस कर रहे हैं कि साडी फिल्म ते पैसा लाओ ते असी क्यों कन्विंस नहीं हैगे तां असी फिर ए डिसाइड कीता कि असी खुद इस फिल्म नू प्रोड्यूस करांगे ते जिन्ना जिन्नी शिद्दत असी डायरेक्शन च ला रहे हैं उन्नी ही आजादी सानू प्रोडक्शन विच भी मिलनी चाहिए इस करके ए भी एक डिसीजन सी कि असी इहनू फिल्म नू प्रोड्यूस भी खुद कीता ते साडे एसोसिएट हले रस्ते च हैगे आ उह आ रहे हैं नाल सोनाक सोल्यूशन गेलो की जिहड़ी खास गल है वह जदों असीं अलग अलग एक्ट्रेसेस नूं मिले तां इह भी चोण मेरे वाइफ निधि दी सीगे कि जसपिंदर नूं इक वार बुलवा के फिर आपां मिल के फिर डिसाइड करते हैं। जसपिंदर बड़े हफड़ दफड़ उस च आई ते आके बैठा ते मैं कहा एक डायलॉग बोल दो ते आपां फिर स्टार्ट करिए। इन्हें ज्यों ही डायलॉग बोला साडे मुंह चो एक कोई वर्ड निकलिया उन्हें जसपिंदर नहीं गिल ही है। पंजाबी सिनेमा इस वक्त जिहड़ा है वो एक अच्छे मोड विच जा रहा है वे विच जा रहा है कुछ अच्छे कंसेप्ट वाली और सब तो वधिया गल है कि पंजाबी साहित्य ते हुण गल होनी शुरू हो गई पंजाबी साहित्य ते फिल्मां पड़ रही जिवें रियलिटी है वह यह मेन स्ट्रीम सिनेमा मैं लगता भी इन्हू ही कहना चाहिए जिथे तक तुम गल की असं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्यों नहीं छू पाते सिर्फ दो चीजा है कि एक जिवें अन्ने कुड़े दा दान फिल्म का मैं जिक्र किया फिल्म इंटरनेशनली बहुत क्लेम हुई है ते, और दूजी गल जी कि कुछ चीजा पंजाबी की जेडे मेकर है या प्रोड्यूसर है वह महदूद रह जाते हैं पंजाबी कंटेंट न ही। इंग्लिश एक एहोजी लैंग्वेज है जेडी कि वर्ल्ड ओवर बोली जाती है तो उसके इशूज वो खुल के उन्ने जा सकते हैं लेकिन पंजाबी भाषा एक दायरे उठी रह जाती है। और बॉलीवुड जिथे तक गल करिए बॉलीवुड सिनेमा इस टाइम हार्डकोर कमर्शियल जिहड़ी आपां मैं हुणे गल कह रहा हां एक शिद्दत नाल साडी मुहब्बत हुंदी है फिल्म दे विच ते उह मुहब्बत एक क्रॉस करदे हां असीं मुहब्बत नूं अपनी नूं जिंदा रखण दी कोशिश करदे हां ते एंड तक मुहब्बत जिंदा रहिंदी है ते विच की कुछ हुंदा ਇਹ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿਚ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਸੋਰੀ ਉਹੀ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਬੰਨ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਮੁਹੱਬਤ ਜ਼ਿੰਦਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਥੋੜਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਆਨ ਸੈਟ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਨ ਸੈਟ ਵਿਆਹ ਜਾ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ।